सुबह खांसी, चेस्ट टाइटनेस और रात में वीज होना यह नॉर्मल नहीं है। एज ए पल्मोनोलॉजिस्ट मैं आपको बताता हूँ, चेस्ट टाइटनेस और वीज मतलब सीटी की तरह की आवाज़ हमारी सांस में आना, ये बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। ये सबसे अर्ली सिम्टम्स होते हैं अस्थमा के। जब भी किसी की श्वास नलियों में कोई भी सिकुड़न होगी तो उसे वीज की आवाज़ सुनाई देगी, जैसे बांसुरी से आवाज़ आती है। तो यदि आपके साथ भी ये हो रहा है तो तुरंत पल्मोनोलॉजिस्ट को दिखाएं।